हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों मेरा नाम है संजय कुमार और बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटीक कंप्यूटर स्टोर के एक नए एपिसोड में। तो आज एक फिर से नया पीसी बिल्ड का वीडियो लेके हाजिर हूं मैं आपके लिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिल्ड करने वाले बहुत शानदार परफेक्ट यहाँ पे एक बजट गेमिंग पीसी या फिर वीडियो एडिटिंग का पीसी जो कि AMD राइजन की तरफ से आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं उसकी कुछ 51,000 रुपये 51,000 का ओनली CPU यहाँ पे हम बिल्ड करेंगे, जो कि मैंने स्पेशली बनाया है गेमिंग के लिए, स्ट्रीमिंग के लिए। आप चाहे तो इस पीसी का इस्तेमाल वीडियो एडिटिंग के लिए, फोटो एडिटिंग के लिए भी कर सकते हैं। तो मेरे एक कस्टमर जो भोपाल में रहते हैं उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया था ये और कहा था कि उनको भी एक पीसी बिल्ड करवाना है, तो फाइनली ये वाला बिल्ड मैंने उनको करके यहाँ पे दिया। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट्स बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या, फीचर क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इसके बेंच में आपको चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है प्रोसेसर CPU। तो जो CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है AMD की तरफ से R3 3100 AMD का Ryzen 3 3100 CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि 4 कोर 8 थ्रेड्स में आता है, 4 कोर 8 थ्रेड्स में आता है। इसकी जो बेसिक स्पीड है वो 3.60 GHz रहती है एंड अप टू स्पीड 3.90 GHz रहती है एंड 16 MB कैशे मेमोरी के साथ में, 16 MB कैशे मेमोरी के साथ में ये आता है। तो बहुत बढ़िया, यहाँ पे हमने एक जानदार बजट गेमिंग CPU इस्तेमाल किया है AMD Ryzen की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पे जो CPU हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 8,900 रुपये 8,900 में अभी आपको ये मिल जाता है। दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया वो है गैलेक्स की तरफ से आने वाला B450 चिपसेट का एक बजट गेमिंग मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। गैलेक्स ने भी कुछ समय पहले ही अपने मदरबोर्ड लॉन्च किए थे, तो काफी अच्छे मदरबोर्ड गैलेक्स की तरफ से आ रहे हैं और बहुत शानदार ये बजट में आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो हमने मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है B450 चिपसेट का उसकी कुछ 6,500 रुपये 6,500 में अभी आपको ये मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है G-Skill की तरफ से आने वाले 8+8 में 3200 मेगाहर्ट्ज की 8+8 में 16 GB 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जो कि वो शानदार रहेगी, बढ़िया रहेगी इस बिल्ड के लिए। दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया कि जब भी आप पीसी बिल्ड करते हैं, अगर आप 16 GB रैम इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमेशा उसे 8+8 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करें। अगर आप 32 GB रैम इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमेशा उसे 16+16 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे हमने 16 GB रैम इस्तेमाल की है, जो हमने की है 8+8 के कॉम्बिनेशन में, वो है 3200 मेगाहर्ट्ज की। तो यहाँ पे जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी वजह 6,400 रुपये 6,400 में अभी आपको ये मिल जाती है। दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कि SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है क्रूशियल की तरफ से 240 GB की SATA SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। दोस्तों आप चाहे तो यहाँ पे M.2 वाली SSD भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कस्टमर ने कहा था कि मुझे SATA वाली SSD चाहिए, तो मैंने ये वाली SSD इस बिल्ड में इस्तेमाल कर दी है। तो यहाँ पे जो SSD हमने इस्तेमाल की उसकी कुछ 2,800 रुपये 2,800 में अभी आपको ये मिल जाती है। दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है हमेशा की तरह सीगेट की तरफ से आने वाली बर्कुलागिन 1000 GB की 1 TB की हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि है 7200 RPM की 7,200 RPM की हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि बहुत शानदार रहती है, बढ़िया रहती है। तो यहाँ पे जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कुछ 3,300 रुपये 3,300 में अभी आपको ये मिल जाएगी। दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक पावर सप्लाई SMP। तो जो SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है थर्मल टेक की तरफ से आने वाला 450 वोट का 450 वोट का बजट गेमिंग SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत बढ़िया रहता है, बजट गेमिंग कंप्यूटर्स के लिए एकदम शानदार यहाँ पे रहता है। तो यहाँ पे जो SMP हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 2650 2650 में अभी आपको ये मिल जाता है। दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है गेमिंग केस कैबिनेट। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया है एरोकूल की तरफ से आने वाला बोल्ट एक बजट गेमिंग केस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें एक्रिलिक की प्लेट रहती है, आगे इसमें स्ट्रिप रहती है, जो कि पूरी तरह से RGB रहती है। तो बहुत शानदार यहाँ पे हमने बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया है एरोकूल की तरफ से। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 3,000 रुपये 3,000 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड GPU। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला RX 570 8GB DDR5 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि वो शानदार रहता है, बढ़िया रहता है गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। हालांकि ये जो ग्राफिक्स कार्ड है वो गेमिंग के लिए एकदम शानदार रहेगा। मैंने जो पीसी स्पेशली गेमिंग के लिए बनाया है, तो गेमिंग में स्ट्रीमिंग बहुत शानदार एक ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे परफॉर्म करेगा। तो यहाँ पे जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कुछ 18,500 रुपये 18,500 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों हमने देख लिया कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनके टेक्निकल डिटेल्स, फीचर्स और कॉस्ट हमने देख ली है। तो आइए अब हम पीसी को असेंबल करते हैं, देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद हम इस पर सिनेबेंच टेस्ट करके इसके बेंच पे आपको चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
कि आपने देख लिया यहाँ पे हमने इस पीसी को बना लिया, इस पीसी को असेंबल कर लिया, काफ़ी बढ़िया बना है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है, क्योंकि जो केस हमने इस्तेमाल किया है वो बहुत बढ़िया बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया है, लेकिन बजट गेमिंग केस होने के बाद भी बहुत अच्छा लुक यहाँ पे ये देता है। वहीं अगर हम कंपोनेंट की बात करते हैं तो सारे के सारे बजट कंपोनेंट इस्तेमाल करके बहुत शानदार यहाँ पे हमने एक पीसी बना लिया है, गेमिंग पीसी बना लिया है, लेकिन ग्राफिक्स कार्ड जो हमने 8 GB वाला इस्तेमाल कर लिया है। ये जो पीसी है वो मैंने स्पेशली गेमिंग के लिए बनाया, तो यहाँ पे मैंने एमडी ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल कर लिया, लेकिन अगर आप इसको वीडियो एडिटिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं इस पीसी को, तो यहाँ पे एनवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत शानदार यहाँ पे गेमिंग पीसी बन गया है। वही अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो मैंने इस पर सिनेबेस टेस्ट करके देख लिया है, काफ़ी अच्छी एपीएस हमें इस पर मिले थे। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं गेमिंग के लिए जिसका बजट आपके लिए 50 से 55 हज़ार रुपये, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि एकदम शानदार रहेगा गेमिंग के लिए, स्ट्रीमिंग के लिए। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी यूनिट कॉस्ट क्या है। तो जो सीपीयू जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में लिया उसकी कॉस्ट 8,900 रुपये, 8,900 में अभी आपको मिल जाता है। जो बोर्ड हमने लिया उसकी कॉस्ट 6,500 रुपये, 6,500 में बोर्ड आपको मिल जाएगा। जो रैम हमने लिया उसकी कॉस्ट 6,500 रुपये, 6,500 में रैम आपको मिल जाती है। जो एसएसडी हमने लिया उसकी कॉस्ट 2800 रुपये, 2,800 में ये एसएसडी आपको मिल जाती है। और जो हार्ड डिस्क हमने लिया उसकी कॉस्ट 3,300 रुपये, 3,300 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। जो पावर सप्लाई हमने लिया उसकी कुछ 2650 रुपये, 2650 में पावर सप्लाई आपको मिल जाएगी। जो केस हमने लिया उसकी कुछ 3,000 रुपये, 3,000 में केस आपको मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने लिया उसकी कुछ 18,500 रुपये, 18,500 में ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाएगा। तो पूरा जो सीपीयू बन के कंप्लीट होगा वो 52,000 में, 52,000 रुपये में बहुत शानदार यहाँ पे हमने गेमिंग सीपीयू स्ट्रीमिंग का पीसी बनाया है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लाल खट्टीसगढ़ भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में रहते हैं, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट करके फिर हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी तरह के पीसी का हमें दे सकते हैं, जो हम आपके घर पे पहुंचा देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर आप हमसे पीसी बिल्ड करवाते हैं, पीसी परचेस करते हैं, तो जो असेंबलिंग सर्विस है वो फ्री रहती है। साथ ही अगर आप भोपाल में रहते हैं, भोपाल में अगर आपने पीसी परचेस किया तो फ्री होम डिलीवरी करके भी हम आपको देते हैं। साथ ही गेम्स भी हम आपको फ्री देते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं पीसी बिल्ड के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।